यूजुअली आपको चेयर में बैठना होगा तो किस तरह से बैठोगे? आप चेयर में इस तरह से बैठोगे। लेकिन एक पेशेंट जो है वो क्या करेगा? चेयर में बैठेगा नहीं, अपने आप को चेयर में ड्रॉप कर देगा, जैसे अपने आप को फेंक देता है। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि वीकनेस, ये है मेडिसिन स्टेनम मेटालिकम। स्टेनम मेटालिकम में इतनी वीकनेस है कि वो बोलने पर भी थक जाता है। दूसरा कि ये रेस्पिरेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम पे होने वाली मेडिसिन है, तो बोलने पर गाने पर उसको खांसी आएगी और जो एक्सपेक्टोरेशन है वो इजीली बाहर निकल जाएगा। और स्टेनम मेटालिकम का वीकनेस बहुत इंपॉर्टेंट है।